हेलो, वेलकम ऑन माय चैनल जानकारी हित। थोड़ी सारे लिए जानकारी लिए साझा सरन करन जा रहे हैं। कॉमर्स नाल संबंधित कुछ बेसिक इश्यूज टॉपिक। कॉमर्स ज्वाइन कर लेने बच्चे कुछ छोटे छोटे इश्यूज नाल शुरुआत कर दे। प्रॉब्लम आती है बेसिक टर्म्स ऑफ अकाउंटेंसी। लेट्स स्टार्ट विद सम ऑफ द बेसिक टर्म्स ऑन माय चैनल जानकारी हित। So the basic terms of accountancy in my first part of this video, I'm going to discuss with about business transactions, capital, bookkeeping, goods, drawings, accounting, and what is the basic difference, or we can say what are these concepts of bookkeeping and accounting. ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬੇਸਿਕ ਟਰਮਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਅਕਾਊਂਟੈਂਸੀ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਜੋ ਇੱਕ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਊਟਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਨਵਾਂ ਸਬਜੈਕਟ ਹੈ, 10th ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਕਨਸੈਪਟਸ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼। ਬਿਜ਼ਨਸ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਮਤਲਬ ਵਪਾਰਕ ਲੈਣ ਦੇਣ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ। ਗੁੱਡਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਾਮਰਸ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਤੂਆਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕੈਪੀਟਲ ਮਤਲਬ ਪੂੰਜੀ, ਡਰਾਇੰਗਸ, ਬੁੱਕਕੀਪਿੰਗ ਤੇ ਅਕਾਊਂਟਿੰਗ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਟਰਮਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਪੜਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਫਸਟ ਇਸ਼ੂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਾਂਝਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਵਾਟ ਇਜ਼ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ। ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਕਲੀਅਰ ਟੂ ਅਸ ਦ ਬਿਜ਼ਨਸ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਇਨਵੋਲਵਿੰਗ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਆਫ ਮਨੀ ਔਰ ਗੁੱਡਸ ਔਰ ਸਰਵਿਸਿਜ ਬਿਟਵੀਨ ਟੂ ਔਰ ਮੋਰ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਇਜ਼ ਨੋਨ ਐਜ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ। ਮਤਲਬ ਸਧਾਰਨ ਅਰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਕੋਈ ਵੀ ਦੋ ਜਾਂ ਦੋ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਵਸਤੂਆਂ ਦਾ, ਸੇਵਾਵਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਪੈਸੇ ਦਾ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਣ ਦੇਣ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਪਾਰਕ ਲੈਣ ਦੇਣ ਜਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਕਲੀਅਰ ਟੂ ਅਸ ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਬੋਥ ਇਨ ਕੈਸ਼ ਔਰ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਫਾਰਮ। ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਵਪਾਰਕ ਲੈਣ ਦੇਣ ਨੇ ਨਕਦ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵਪਾਰਕ ਲੈਣ ਦੇਣ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਤੋਂ ਦੂਸਰੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹਰ ਵਾਰ ਕੈਸ਼ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਵੇ। ਕਿ ਮੰਨ ਲਓ ਜਿਹੜੀ ਵਸਤੂ ਹੈ ਅਸੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਦਲੇ 'ਚ ਕੈਸ਼ ਇਨਵੋਲਵ, ਇਟ ਕੈਨ ਬੀ ਕ੍ਰੈਡਿਟ, ਉਧਾਰ ਲੈਣ ਦੇਣ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੰਟਰਨਲ ਅਤੇ ਐਕਸਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਲਾਸੀਫਾਈ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਜਾਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਐਕਸਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ ਬਿਟਵੀਨ ਫਰਮਸ ਐਂਡ ਅਦਰ ਪਾਰਟੀ, ਯਾਨੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਫਰਮ ਐਂਡ ਅਦਰ ਪਾਰਟੀ ਆਰ ਕਾਲਡ ਐਕਸਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ। ਵਪਾਰ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬਾਹਰਲੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਲੈਣ ਦੇਣ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰੀ ਲੈਣ ਦੇਣ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਐਕਸਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ। ਅਤੇ ਇੰਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ ਕੀ ਨੇ, ਦੋਸ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਵਿਚ ਡਜ਼ਨਟ ਇਨਵੋਲਵ ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟੀ ਆਰ ਕਾਲਡ ਇੰਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ। ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਕੋਈ ਵਪਾਰਕ ਗਤੀਵਿਧੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਤੀਵਿਧੀ ਹੈ ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀਆਂ ਇੰਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਨੇ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਪੇਡ ਰੁਪੀਸ 5,000 ਫੋਰ ਰਿਪੇਅਰ ਆਫ ਪਲਾਂਟ ਇਨ ਦਾ ਫੈਕਟਰੀ। ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਸ਼ੀਨ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਪਲਾਂਟ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਵਾਈ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਦਾ ਲੈਣ ਦੇਣ ਹੋਇਆ। ਬਟ ਵਿਦਿਨ ਨੋ, ਵੀ ਕੌਂਟ ਸੇ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਦਾ ਵੇ, ਵੀ ਕੈਨ ਕੌਂਟ ਸੇ ਇਟਸ ਵਨ ਆਸਪੈਕਟ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਇੰਟਰਨਲ ਇਫੈਕਟ, ਬਟ ਦਾ ਅਦਰ ਇਜ਼ ਐਕਸਟਰਨਲ। ਮਤਲਬ ਉੱਥੇ ਬਾਹਰਲਾ ਵਿਅਕਤੀ ਆਇਆ, ਉਹ ਰਿਪੇਅਰ ਕਰ ਗਿਆ, ਪੈਸੇ ਲੈ ਗਿਆ। ਦਿਸ ਟਾਈਪ ਆਫ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਕੌਂਟ ਸੇ ਇੰਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ, ਇਹ ਬਾਹਰੀ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਬਟ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਬਾਹਰ ਹੋਈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਮਕੈਨਿਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਸਰਵਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਪਲਾਂਟ ਦੀ ਜਾਂ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਵਾਈ। ਔਨ ਦਾ ਅਦਰ ਹੈਂਡ, ਫਿਰ ਇੰਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕੀ ਨੇ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਡੈਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਚਾਰਜ ਔਨ ਮਸ਼ੀਨਰੀ। ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਵਧਾਂਗੇ ਉਦੋਂ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣਗੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਸ਼ੀਨ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਘਸਾਈ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਘਟ ਗਈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡੀਵੈਲਿਊਏਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਵੈਲਿਊ ਘਟੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਪਾਰਕ ਲੈਣ ਦੇਣ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਦਿਸ ਟਾਈਪ ਆਫ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਇੰਟਰਨਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਪਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ, ਅੰਦਰੂਨੀ ਜਿਹੜਾ ਲੈਣ ਦੇਣ ਹੈ। ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਕਸਟ ਜੋ ਸੀਰੀਜ਼ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਟੇਲ ਸਮਝ ਸਕਾਂਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਡੈਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਵਰਗਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਵਧੀਆ, ਨੈਕਸਟ ਕਨਸੈਪਟ ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਡਿਸਕਸ ਹੇਅਰ ਇਜ਼ ਗੁੱਡਸ।
गुड्स। आम भाषा जो असं गल करते हैं किसी नाल गल करिए गुड्स माल या वस्तुआं की ने वो कहेंगे सारा कुछ जो है माल है दिमाग दे विच पहला इशूज यही आता है बट इट शुड बी क्लीयर टू अस द थिंग्स विच आर बाउट एंड सोल्ड बाय बिजनेस आर कॉल्ड गुड्स। बिजनेस दे विच जो कुछ खरीदया या वेचया जाता है इट शुड बी क्लीयर टू अस सब कुछ जो खरीदया या वेचया जाता है उन्हों असी गुड्स नहीं कहते। फॉर एग्जाम्पल बिजनेस क्लोथ मर्चेंट से उन्हें एसी परचेज किया टू फैसिलिटेट द कस्टमर अपने ग्राहकों की सुविधा के लिए उन्हें एक एसी परचेज कर लिया बट वी कॉन्ट से एसी एज अ गुड्स। गुड्स सिर्फ उही होंदिया ने इन विच बिजनेस डील्स इन जिस चीज़ के तुसी व्यापारी हो जिस चीज़ का वो व्यापार करता है उन्होंने सारे असी गुड्स कहने हैं। एक क्लोथ मर्चेंट है वो वास्ते क्लोथ न रिलेटिड सिने भी टाइप के उत्ते कपड़े पे ने वो सारिया गुड्स ने। एक आयरन मर्चेंट है वो डिफरेंट टाइप दियाँ रॉड्स पे डिफरेंट टाइप दियाँ उत्ते स्ट्रिप्स पे लोहे दियाँ जिन्हों ने खरीदना है वेचना है वह भी गुड्स ने। बट एक क्लोथ मर्चेंट की शॉप के उत्ते एसी है फर्नीचर है सीजर पे उत्ते बट वो रूटीन वेचन वास्ते नहीं है। दीज टाइप ऑफ थिंग्स आर नॉट सच थिंग्स इन विच बिजनेस डील्स इन इन्हों के व्यापार नहीं करता इन्हों असी गुड्स नहीं कहते। सो इन कंकलूजन आई कैन से दैट गुड्स आर ओनली दोज थिंग्स इन विच बिजनेस डील्स इन जिस चीज़ के तुसी व्यापारी हो उन्होंने असी गुड्स कहने हैं। यस आई थिंक इट शुड बी क्लीयर। यस वेरी गुड। एक गोलगप्पे बनाने वाली रेहड़ी है वो गोलगप्पे बेचती है दैट इज़ गुड्स लेकिन उत्थे उहदे बर्तन भी पए ने वो गुड्स नहीं हैगियां वो जिहड़े गुड्स ने बिल्कुल भी नहीं हैगे। एक बर्गर वाली रेहड़ी है उत्थे बर्गर बेच रहा है वो बना बना के कुलचे बेच रहा है ऑल दीज थिंग्स आर गुड्स बट उन्होंने बनाने लई जिहड़े उहदे कोल इन्ना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है उहदी शॉप है एक उहदा आउटलैट है या एक रेहड़ी है उहदी उत्थे बहुत सारे बर्तन ने वो गुड्स नहीं हैगियां क्योंकि वह चीज़ा आम वेचन दे विच उन्होंने लेन देन दे लिए नहीं यूज़ करता। द नैक्सट कॉन्सैप्ट आई एम गोइंग टू डिस्कस इज द कैपिटल। कैपिटल सब जानते हैं बिना पैसे के कुछ नहीं चलता बिजनेस भी कैसे चलेगा। सो बिजनेस दे मालक द्वारा अपने बिजनेस दे विच जो पैसा नकद या किसी एसेट के रूप दे विच किसी वस्तु के रूप दे विच जिसका कोई मॉनेटरी वैल्यू है उस रूप च लगाया जाता है उन्हों असी कैपिटल या पंजाबी च हिंदी च असी पूंजी वर्ड यूज़ करते हैं पूंजी कैपिटल। सो द अमाउंट इन्वेस्टेड बाय अ बिजनेसमैन इन हिज और हर बिजनेस एज कैश और इन काइंड इज नोन एज कैपिटल। द वर्ड आई हैव यूज काइंड काइंड मीन्स हर बार जरूरी नहीं कि वह कैश ही लगावे नकद लगावे कोई जरूरी नहीं वो जरूरी नहीं वो वस्तुओं के अपने घरों के कार खड़ी सी सेम कार उन्हें बिजनेस इन्वेस्ट करती तो बिजनेस की एक एसेट बन गई एसेट तो बनी पर वो लगाया किसने बिजनेसमैन ने। कॉमर्स के स्टूडेंट होने के नाते सानू एक चीज़ होर पता होनी चाहिए वन थिंग शुड बी क्लीयर टू ऑल ऑफ अस बिजनेस एंड बिजनेसमैन दीज आर द टू डिफरेंट पार्टीज़ दोनों सेम ना मनो व्यापारी ते व्यापार दो अलग अलग कॉन्सैप्ट ने। व्यापारी एंटरप्रेन्योर है जिहड़ा बिजनेस दे विच रिस्क ले रहा है पैसा इन्वेस्ट कर रहा है सोर्सेज नू अरेंज कर रहा है। व्यापार ओह एक प्रोसैस है जिथे सारे फैक्टरों प्रोडक्शन उत्पादन के साधन मिलकर बिजनेस नू चलांदे ने दोनों अलग अलग ने। जदों कोई व्यापारी बिजनेस दे विच पैसा लगांदा एक दिन उन्हें वापस भी लेना हुंदा है द सच अमाउंट विच इज इन्वेस्टेड बाय बिजनेसमैन इन बिजनेस इज नॉन एज कैपिटल। इट शुड बी क्लीयर टू अस इस तरह नहीं कोई भी व्यापारी बिजनेस दे विच इन्ने सोने सोने नोट बिजनेस नहीं लगा दिंदा वो तां ही लगांदा है क्योंकि उन्हें बिजनेस दे विचों बहुत सारा पैसा मिलना हुंदा है। सो द अमाउंट इन्वेस्टेड एज कैश और मनी इज वर्थ वट इज़ मनी इज वर्थ जरूरी नहीं कैश होवे कैश दे जिसकी वैल्यू कैश दे विच हो सकती है कार कोई उदा अपना प्लॉट सी वो बिजनेस लगाता द वट एवर इट्स वर्थ उदी वैल्यू जो भी है वो बिजनेस दे विच एज ए कैपिटल मनी जाएगी। बिजनेस दे विच वो सारी इन्वेस्टमेंट विच इज़ इन्वेस्टेड बाय वो सारा पैसा विच इज़ इन्वेस्टेड बाय ए बिजनेसमैन एज कैश और इन काइंड इज़ नॉन एज कैपिटल। द नैक्सट कॉन्सैप्ट इज़ ड्राइंग्स।
ए हेलो, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट अ ड्राइंग. मैं वो चित्रकारी बनाने हैं, मैं उस ड्राइंग की गल नहीं कर रहा. दैट इज द टर्म ऑफ अकाउंटेंसी, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म. ड्राइंग्स की है. ड्राइंग्स मीन्स विदड्रा करना, बाहर कढ़ा लेना, बिजनेस दे विचों विदड्रा कर लेना. सो ड्राइंग्स रेफर्स टू द एक्ट ऑफ विदड्राइंग कैश और एसेट और गुड्स फ्रॉम द बिजनेस बाय द ओनर फॉर पर्सनल यूज. एक कॉन्सेप्ट ध्यान रखो, पर्सनल यूज, व्यक्तिगत वरतों के लिए, उन्होंने असं ड्राइंग्स कहने जिहड़ियां बिजनेस के विचों व्यक्तिगत वरतों के लिए विदड्रा कीतिया जांदियां ने. बिजनेस के विचों कोई व्यक्ति पैसा कढ़ा के अपने बेटे नूं देता, दैट इज ड्राइंग्स. इस तो पहला मैं बुक कीपिंग बारे दसा, ड्राइंग्स बारे होर कॉन्सेप्ट क्लीयर होना चाहिए. ड्राइंग्स की ने, द अमाउंट और गुड्स और एसेट्स विदड्रॉन बाय द बिजनेसमैन फ्रॉम द बिजनेस. बिजनेस के विचों जो कुछ बाहर कढ़वा के अपनी परसनल वरतों लिए ले जाए, उन्होंने असं ड्राइंग्स कहने हैं. जिस तरह बिजनेसमैन पैसा इनवैसट करता है उन्होंने कैपिटल कहने, जो विदड्रा करके ले जाता, कढ़वा लैंदा है अपनी व्यक्तिगत वरतों के लिए, घर की वरतों के लिए, उन्होंने असं ड्राइंग्स कहने हैं. एक बिजनेसमैन से उसकी आइसक्रीम की शॉप से, आइसक्रीम बेचता से, घर आइसक्रीम ले गया, रैलेटिवस आए, तो वह ड्राइंग्स ने इस ढंग के नाल ही बिजनेस नूं वो प्रॉपर मैनेज कर सकता है, जिथे हर सिंगल पाई नूं काउंट करता है. नाउ द बेसिक टर्म, आई एम कमिंग अहैड विद अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑन द बेसिस ऑफ दीज बेसिक टर्म, इज द बुक कीपिंग. बुक कीपिंग की है, यही तो सब्जेक्ट असं पढ़न जा रहे हैं. बुक कीपिंग, अकाउंटेंसी, अकाउंटिंग, ये सारिया टर्म्स सानू कन्फ्यूज कर दिया ने कई बार बहुत ज़्यादा. सब तो पहला आओ इन टर्म्स के विचों जो बेसिक टर्म जिन्हों मैं समझा रहा कि वॉट इज़ बुक कीपिंग. बुक कीपिंग इज रिकॉर्डिंग ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स ऑफ बिजनेस इन सच ए मैनर सो दैट इंफॉर्मेशन ऑन एनी पॉइंट इन रिलेशन टू दैम मे बी क्विकली ऑब्टेन्ड. लंबी सारी डेफिनेशन. बुक कीपिंग की है, व्यापारक लेन देन जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होंदियां ने पैसे नाल संबंधित, जिन्हां दी वैल्यू पैसे दे विच है, उन्हों एक बड़े मैथड दे नाल, एक मैथोडिकल मैनर दे नाल, किसी भी इंफॉर्मेशन नूं प्रॉपर ढंग नाल रिकॉर्ड करना, जदों भी चाहिंदी है उन्हों प्राप्त किया जा सके. वैन एवर वी आर नीड इट कैन बी क्विकली ऑबटेन्ड, तुरंत इंफॉर्मेशन मिल जाए. उस प्रोसैस नूं ही असीं बुक कीपिंग कहने हैं. किस प्रोसैस नूं? द आर्ट ऑफ अपलाइंग द प्रिंसीपल ऑफ अकाउंटिंग इन द कीपिंग ऑफ बुक्स ऑफ अकाउंट. एक होर ढंग बुक कीपिंग डिफाइन करन दा, एक बड़े मशहूर बुक कीपिंग की डेफिनेशन देने वाले स्कॉलर होए ने एंड्रियो मुनरो, वेरी पॉपुलर वर्सन. टाइम एंड अगेन वी आर गोइंग टू टेकन दिस नेम, एंड्रियो मुनरो. वट एंड्रियो मुनरो सेज, द आर्ट ऑफ अपलाइंग द प्रिंसीपल ऑफ अकाउंटिंग. बुक कीपिंग तो अगला स्टेप असं अकाउंटिंग करते हैं. अकाउंटिंग के जो प्रिंसीपल्स ने उन्होंने अपलाई कर जो आर्ट है, कला है, दैट इज कॉल्ड बुक कीपिंग. मतलब के जो बिजनेस दे नाल रिलेटेड जिन्ना भी असी तरह तरह का रिकॉर्ड तैयार करते हैं, उस रिकॉर्ड नूं किवें कीप अप करना है, किवें बुक्स दे विच रिकॉर्ड करना है, किस ढंग दे नाल असी उस प्रोसैस दे विच, उस प्रक्रिया दे विच अगे वधना है, दैट प्रोसैस इज नोन एज बुक कीपिंग. सो बुक कीपिंग इज़ द रिकॉर्डिंग ऑफ ऑल फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन एंड इट्स अ पार्ट ऑफ प्रोसैस ऑफ अकाउंटिंग इन द बिजनेस. जो असी नैक्सट कॉन्सैप्ट करते हैं अकाउंटिंग, उहदा एक पार्ट है बुक कीपिंग. सो बुक कीपिंग, जस्ट फॉर एग्जाम्पल, जनरली जिस तरह असी इत्थे महसूस कर रहे हैं कि किताबों के ढेर लगे ने, एक किताबों नूं पकड़ के रख लेना, दैट इज़ बुक कीपिंग. नो, दैट इज़ नॉट अ बुक कीपिंग. इट इज़ अ प्रोसैस अंडर विच वी आर गोइंग टू रिकॉर्ड ऑल ट्रांजैक्शन, ऑल बिजनेस ट्रांजैक्शन इन दीज टाइप ऑफ बुक्स. अजकल तो कंप्यूटर का युग आ गया, कंप्यूटर के उत्ते रिकॉर्ड करना, कोई कहेगा कि दैट इज़ कॉल्ड कंप्यूटर कीपिंग. ओ नो, उन्होंने भी असं बुक कीपिंग कहेंगे, क्योंकि कंप्यूटर के असं कंप्यूटर नहीं लिखते, उत्थे भी बहुत सारिया बुक्स ने, डिफरेंट टाइप के परफॉर्मेंस ने, उन्होंने परफॉर्मेंस के कंबाइंड फॉर्म में असं बुक कहने हैं. उत्थे जो रिकॉर्ड असं नोट करते हैं उन्होंने असं बुक कीपिंग कहने हैं. सो बुक कीपिंग इज द आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग बिजनेस ट्रांजैक्शन विद व्यू ऑफ हैविंग अ परमानेंट रिकॉर्ड ऑफ दैम, ताकि बिजनेस दे विच एक परमानेंट रिकॉर्ड रहे, उन्हों असी बुक कीपिंग कहने हैं. इट शुड बी क्लीयर टू अस, वी शुड नॉट हैव एनी डाउट टूवर्ड्स सच टाइप ऑफ कॉन्सैप्ट. बुक कीपिंग दे रिगार्डिंग जेकर असी ब्रीफ दे विच, इट्स अ कॉम्बो ऑफ
वैन वी टॉकिंग अबाउट इन बुकिश फॉर्म, जो किताबों से जिमें लिखा होंगे उस हिसाब न, इट इज़ अ कॉम्बो ऑफ बुक एंड कीपिंग. बुक मीन्स बुक्स मेनटेन फॉर बिजनेस और ऑर्गनाइजेशन. बिग कीपिंग मीन्स मीन्स टू कीप द बुक्स इन अ सिस्टमैटिक मैनर, मतलब जो हमने बिजनेस के लिए जो किताबें तैयार की हैं, बिजनेस के लिए असी जो जो किताबा तैयार कीतिया ने उन्होंने पहले तो मैथड एक प्रॉपर ऑर्गनाइज ढंग के ना उन्होंने मेनटेन करना, उन्होंने किताबों के रिकॉर्ड बनाना, तो उन्होंने सिस्टमैटिक मैनर के नाल कीप अप करना, संभाल करनी. द कॉम्बो ऑफ दीज कॉन्सैप्ट इज नॉन एज बुक कीपिंग. वाई वी नीड, एक बिजनेस के बुक कीपिंग की जरूरत क्यों है? किताबा बनाई जाओ, संभाली जाओ, वाई वाई वाई? मैनी रीजन आर देयर. फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो दैट कि नक याद रहा सानू जो मैं थोड़ी देर पहला पढ़ाया, ईवन सानू वो भी कई बार याद नहीं रहा. ह्यूमन मैमरी इज लिमिटेड, फर्स्ट पॉइंट इज दिस, वी हैव लिमिटेड मैमरी, थोड़ा याद रह सकता है. इन अ बिजनेस वैन देर आर थाउजेंड्स ऑफ ट्रांजैक्शंस, बहुत सारे लेन देन हो रहे हैं, हज़ारों की गिनती हो रहे हैं, असं कि इंफॉर्मेशन संभाल के रख सकते हैं? नहीं याद रख सकते. सो इंफॉर्मेशन नू रिकॉर्ड करना जरूरी हो जाता है बिकॉज ऑफ द लिमिटेशंस ऑफ ह्यूमन मैमरी. मनुखी याददाश्त कुछ चीज़ों को याद रख सकती है. एक बिजनेस का कारगर जिस तरह वध है, ज्यों ज्यों दिन बीतते हैं, उस दे विच इन्ना कुछ लेन देन याद रखना पॉसीबल नहीं होता. सो वी नीड बुक कीपिंग. हैल्प्स इन मेकिंग पॉलिसीज एंड बजटिंग. वैन वी हैव प्रॉपर बुक कीपिंग, प्रॉपर रिकॉर्ड ऑफ बिजनेस ट्रांजेक्शन, इट इज़ गोइंग टू हेल्प अ बिजनेस मैन टू मेक प्रॉपर पॉलिसीज रिगार्डिंग फ्यूचर बिजनेस आस्पेक्ट्स एंड वट टाइप ऑफ बजट आ बिजनेस नीड. उन्हें फ्यूचर की पॉलिसीज बनानिया ने, फ्यूचर बजट मतलब पैसा किन्ना चाहिए, ये बारे भी उन्हें प्लैनिंग करनी है. ये तो ही पॉसिबल है इफ द बिजनेस हैव प्रॉपर रिकॉर्डिंग विद इट सैल्फ. फ्रॉम लीगल पॉइंट ऑफ व्यू एज वैल, बिजनेस के जो बिजनेस चल रहा झगड़े भी होने ने, कदे टैक्स का झगड़ा, कदे दूसरे व्यापारी नाल झगड़ा, डिफरेंट टाइप के एक्सीडेंटल केसिज, उन्होंने लीगल पॉइंट ऑफ व्यू तो भी बुक कीपिंग चाहिए है. जो साढ़े को प्रॉपर रिकॉर्ड होएगा, दैन कई दैन वी कैन पुट द इंफॉर्मेशन इन कोर्ट, अदालत दे विच असी सूचना पेश कर सकते हैं, दूसरे व्यक्ति नू असी वो सूचना दस सकते हैं, जेकर साढ़े को प्रॉपर रिकॉर्ड मेनटेनड है. सो फ्रॉम लीगल पॉइंट ऑफ व्यू, कानूनी पक्ष तो भी सानू बुक कीपिंग की जरूरत है. गैट एनी टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट बिजनेस, सेल, परचेज एटसेट्रा, बिजनेस के बारे कोई भी इंफॉर्मेशन कदों भी लेनी है, इट कैन बी ऑबटेन्ड ओनली विद द हेल्प ऑफ बुक कीपिंग. दैट इज़ द बेसिक कंसैप्ट. वी शुड मूव अहैड विद सच टॉपिक इन कीप इन माइंड, देन वी कैन अंडरस्टैंड द कंसैप्ट ऑफ अकाउंटेंसी वेरी क्लीयरली. किताबों संभालना विद प्रॉपर जो प्रिंसीपल्स ने उन्होंने अनुसार रिकॉर्ड करना, उन्हों रिकॉर्ड करने तो बाद बुक्स नू प्रॉपर सिस्टमैटिक मैनर्स दे नाल कीप अप करना, ये सारे ही प्रोसैस नू असी बुक कीपिंग कहने हैं. द वेरी नैक्सट कॉन्सैप्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस द अकाउंटिंग. दैन वट इज़ अकाउंटिंग? अकाउंटिंग इज़ एन एक्सटेंशन ऑफ बुक कीपिंग. बुक कीपिंग तो ठीक अगला स्टैप है. रिकॉर्ड तो बना लिया, बट फॉर वट? क्यों लिखा किताबों के विच? क्यों जरूरत सी सैपरेटली सी? लिख लिया, अकाउंट कंप्लीट हो गया, दैन वट विल वी डू? असी की करांगे उदा? हाउ वी रिकॉर्ड इट, वट टाइप ऑफ प्रिंसिपल्स वी हैव अडॉप्टड? आफ्टर प्रॉपर रिकॉर्ड वी कैन क्लासीफाई द इंफॉर्मेशन, अलग अलग तरह की सूचना वर्गीकृत करना, अडर्ड जगह पर रखना, समराइजिंग द इंफॉर्मेशन. बहुत वड्डा रिकॉर्ड सी, नंबर ऑफ बुक्स आर देयर, बहुत सारिया बुक्स असी अगे करांगे आने वाले टाइम, जर्नल, लेजर्स, बहुत सारिया बुक्स बनदिया ने थ्रू आउट द ईयर, सारा साल चलदिया ने. बट हर बार जो असी बिजनेस दे रिगार्डिंग कोई एनालिसाइज करना है, कोई रिजल्ट कढ़ना है, कि सानू हर बार एक एक ट्रांजैक्शन देखनी पेगी, शुरू तो जानना पेगा? नो. इन सच केस वी नीड अ समरी ऑफ ऑल द रिकॉर्ड्स. सारे रिकॉर्ड्स की सानू समरी चाहिए है. समरी साढ़े सामने आ गई, फिर असी उस तो सीख्या कि वट दैट समरी शोज टू अस, वो इंटरप्रिटेशन भी जरूरी है, वो विश्लेषण, उन्हों एनालिसाइज करना. जो असी इंटरप्रिटेशन करांगे किसी चीज़ की,
फिर उस इंटरप्रटेशन नू जो बिजनेस दे ओनर्स ने जो स्टेक होल्डर्स ने जिन्हां नाल भी बिजनेस संबंधित है बिजनेस नाल रिलेटेड ने उन्हां नू सारी इंटरप्रटेशन नू कम्युनिकेट भी करना पड़ेगा। द कंबीनेशन ऑफ ऑल दीज आस्पेक्ट इज अकाउंटिंग। ये ध्यान रखियो, इस सारे का जो सामूहिक रूप है दैट इज अकाउंटिंग। अकाउंटिंग इज एक्सटेंशन ऑफ बुक कीपिंग। अकाउंटिंग इज आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग, क्लासीफाइंग, समराइजिंग, एनालिसाइजिंग, कम्युनिकेटिंग द बिजनेस ट्रांजेक्शन इन अ यूजफुल मैनर। व्यापार दे विच जो कुछ असी लिखिया उसका विश्लेषण करना, उन्हों संखेप रूप च लेके आना, उदा विश्लेषण करके रिजल्ट्स प्राप्त करने, इंटरप्रिटेशन करनी, ते दैन स्टेक होल्डर संबंधित पार्टीज नू संबंधित व्यक्तियों नू अनु कम्युनिकेट करना, दिस वन इज कॉल्ड अकाउंटिंग। सो द वी शुड नो अबाउट दैट। वी नो दैट द बुक कीपिंग इन वन हैंड, इफ बुक कीपिंग इज एन आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग बिजनेस ट्रांजेक्शन इन द बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री, जिथे बुक कीपिंग बिजनेस लेन देन नू, व्यापारक लेन देन नू रिकॉर्ड करन दा एक ढंग है, उत्थे दूसरे पासे अकाउंटिंग इज टू एनालिसाइज, इंटरप्रेट एंड रिव्यू द अकाउंट्स एंड ड्रा कंक्लूजन विद व्यू टू गाइड द मैनेजमेंट, टू गाइड द बिजनेस ऑनर्स, सो दैट दे कैन चॉक आउट अ फ्यूचर पॉलिसी ऑफ द बिजनेस। तो जदों असीं उन्हां नूं प्रॉपर सूचना देवांगे व्यापारियों नूं, ये सारा क्लासीफिकेशन, समराइजिंग, इंटरप्रटेशन करके, तां ही तां उह बिजनेस दे बारे कोई पॉलिसी बना सकनगे। द नेक्स्ट आई एम गोइंग टू डिस्कस दैन वट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन अकाउंटिंग एंड बुक कीपिंग। वी शुड फील दैट देर इज अ जस्ट अ स्लिम वॉल बिटवीन बुक कीपिंग एंड अकाउंटिंग, वेयर देर इज अ डायवर्जन। डायवर्जन कितने है, दीवार कितने है जिथे असं इन्हों अलग कर सकी। द बेसिक डिफरेंस, वैन एवर वी टॉक अबाउट द बेसिक डिफरेंस, जो भी कोई दो इशूज के डिफरेंस की गल करते हैं तो कोई ना कोई बेस होंगे जिसके आधार पर असं उनका अंतर कर सकते हैं। मान लो दो व्यक्ति ने, असं उन्होंने तुलना करनी, असं किस तरह करा, वो वेट किन्ना है, वह किन्ना, वो हाइट किनी है, वह किन्ना है। सेम इतने कुछ पॉइंट्स ने जिन्हों के बेस के उत्ते असं बुककीपिंग अकाउंटिंग डिफर कर रहे हैं। सब तो पहला कीपिंग सिस्टमैटिक रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजैक्शंस, जिनी भी बिजनेस ट्रांजैक्शंस होंदियां ने उहदा सिस्टमैटिक रिकॉर्ड मेनटेन करना, दैट इज बुक कीपिंग। ऑन द अदर हैंड अकाउंटिंग इज द कंसर्न विद एनालिसाइज, क्लासीफिकेशन, इंटरप्रटेन एंड कम्युनिकेटिंग इनफॉर्मेशन। जो असी रिकॉर्ड मेनटेन कर लिया बुक कीपिंग दे विच, उस रिकॉर्ड नू क्लासीफाई करना, एनालिसाइज करना, इंटरप्रटेन करना, सूचना नू अगे कम्युनिकेट करना, संचालित करना, दैट इज अकाउंटिंग। वन थिंग मोर, when we talk about the difference between bookkeeping and accounting, the other point we can differ on the basis of its nature. The work we done under bookkeeping is just of routine or clerical nature of work. bookkeeping jinna vi kam hunda ek routine clerical, ek clerk da jive kam hunda us tarah record likhi jana, dher lagai jana kitaban de, likhi jao entries kari jao, likhi jao record kari jao, बट द वर्क ऑफ अकाउंटिंग इन इट सैल्फ इज अ टेक्निकल नेचर। असी इस तरह क्लासीफाई, इंटरप्रटेशन, रिजल्ट, कम्युनिकेशन नहीं कर सकते जब तक असी टेक्निकल सॉलिड नहीं है। सो अकाउंटेंट इज अ टेक्निकल परसन, बुक कीपर मे वी एक ऑफ क्लैरिकल नेचर। जो बुक कीपिंग है या बुक कीपर है वो एक क्लैरिकल नेचर, एक क्लर्क टाइप का व्यक्ति हो सकता है, बट अकाउंटेंट शुड बी प्रॉपर क्वालिफाइड। वी कैन से दैट अकाउंटेंट must have some special knowledge and analytical skill. ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਐਨਾਲਿਟੀਕਲ ਸਕਿੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਉੱਪਰ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜੋ ਬੁੱਕ ਕੀਪਿੰਗ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਟੇਜ, ਔਨ ਦਾ ਅਦਰ ਹੈਂਡ ਅਕਾਊਂਟਿੰਗ ਇਜ਼ ਦਾ ਨੈਕਸਟ ਸਟੇਜ ਆਫਟਰ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਟੇਜ, ਦੈਟ ਵੀ ਕੈਨ ਸੇ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਟੇਜ। ਜੋ ਬੁੱਕ ਕੀਪਿੰਗ ਹੈ ਇਟ ਡਿਪੈਂਡਸ ਅਪੋਨ ਸਰਟਨ ਰੂਲਸ ਐਂਡ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ, ਔਨ ਦਾ ਅਦਰ ਹੈਂਡ ਵੀ ਹੈਵ only a single branch, normal a single branch in a bookkeeping, for bookkeeping ikko hi branch hundi hai, kuch niyam ho sakde ne jide aadhar de utte bookkeeping da concept assi explain kar sakde hain. On the other hand though accounting, in under accounting we have many branches, there are many branches. For example there may be a cost accounting branches, cost accounting branches jo production di cost nu measure kar rahi hai, management accounting
जो मैनेजरियल आस्पेक्ट नाल संबंधित है, अकाउंटिंग दियां सो वक् वक् ब्रांचिज हो सकदियां ने, बट बुक कीपिंग दे विच इहो जी कोई ब्रांचिज दी जरूरत नहीं है। टेक्निकली सानू अकाउंटिंग टेक्निकली जेकर आस्पेक्ट्स देखे जावे दैट इज़ अकाउंटिंग एंड फ्रॉम रिकॉर्डिंग पॉइंट ऑफ व्यू जिथे काम का ढेर है, बहुत कुछ लिखना है, लिखी जाना है, दैट वन इज कॉल्ड बुक। So at the end, I can say that the basic terms we have studied regarding accountancy, these are the business transaction, goods, capital, bookkeeping, accounting. But the conclusion, if we try to understand, is this. Again, I am repeating, just to recapitulate the issue. Business transaction means any event in a business which is taking place between two and more parties while exchanging goods and services. मतलब किसी भी व्यापार में जहां वस्तुओं का लेना देना होता है, गुड्स और सर्विसेज का, सेवाओं का भी लेना देना हो, उसके बदले में या तो कैश की जो लेन देन है उसी टाइम या बाद में होना हो, ऐसे सभी इवेंट्स और ऐसी सभी घटनाओं को, लेन देन को हम बिजनेस ट्रांजेक्शन का नाम देते हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट जो हमने समझने की कोशिश की, वो समझना बहुत आवश्यक है जब हम बेसिक टर्म्स की बात करते हैं, वो है गुड्स। गुड्स कॉन्सेप्ट को एक बार फिर मैं बता रहा हूँ आपको, द थिंग्स विच आर बाउट एंड सोल्ड बाय द बिजनेस आर कॉल्ड गुड्स। मतलब जिसका हम व्यापार करते हैं, बिजनेस मान लो एक कपड़े का व्यापारी है, अगर उसकी दुकान में कोई एसी पड़ा है, उसकी दुकान में कहीं पे कोई फर्नीचर है, फैन है, इलेक्ट्रिसिटी का कोई सामान है, वो गुड्स नहीं है। गुड्स हम सिर्फ उनको मानते हैं जिसका वो व्यापारी है। इन सिंपल वर्ड्स वी कैन से दैट इन विच वी डील्स इन, उनको हम गुड्स कहते हैं जिसका हम व्यापार करते हैं। कपड़े के व्यापारी हैं तो कपड़ा गुड्स होगी वहाँ पे, अगर हम आयरन मर्चेंट है, लोहे का सामान बेचते हैं, अगर वहां पर कोई फर्नीचर पड़ा है जिसको बैठने के लिए यूज करते हैं, कोई कंप्यूटर पड़ा है, तो वो गुड्स बिल्कुल भी नहीं है। कपड़े के व्यापारी के पास अगर कोई सीजर पड़ी है, कैंची वगैरह पड़ी है, तो वो गुड्स नहीं है, क्योंकि उसका व्यापार गुड्स उनको बेचना नहीं है। सिमिलरली नेक्स्ट प्रोसेस इज द व्हाट आई हैव डिस्कस इज कैपिटल। कैपिटल मींस द अमाउंट इन्वेस्टेड बाय ए पर्सन और प्रोप्राइटर एज कैश और मनी इज वर्थ, या तो पैसा या पैसे के धन के रूप में जो चीज बिजनेस में निवेश की जाती है उसको हम कैपिटल कहते हैं। धन के रूप का मतलब क्या है? आई हैव सेड काइंड, कैश और इन काइंड, वस्तुएं कैसी। जैसे मान लो किसी व्यक्ति के पास कार है घर में, उसने वही कार बिजनेस में लगा दी, वो बिजनेस को हैंड ओवर कर दी। वन थिंग वी शुड नो अबाउट, बेटे एक बात हमें ध्यान से सोचनी होगी कि बिजनेस और बिजनेसमैन दोनों अलग अलग हैं। जो बिजनेस में, अगर बिजनेसमैन अपनी घर की पर्सनल चीजों को, एसेट्स को लगाता है, तो वो भी उसकी कैपिटल का ही एक हिस्सा है। अगर वो कैश इन्वेस्ट कर रहा है तो वो भी उसकी कैपिटल है। जो कुछ बिजनेस में इन्वेस्ट किया जाता है आइदर एज कैश और इन काइंड, वो सब कुछ कैपिटल ही कहलाता है बिजनेस में। नेक्स्ट वन इज अ ड्राइंग। कैपिटल के रूप में अगर बिजनेसमैन में बिजनेस इन्वेस्ट करता है, तो ड्राइंग्स के रूप में means we can say that the act of withdrawing cash or assets from the business by the owner for his or her personal use, मतलब अपनी personal व्यक्तिगत प्रयोग के लिए अगर वस्तुओं को business में से withdraw किया जाता है, पैसे को withdraw किया जाता है, वो सारा का सारा drawings है। जितनी ज़्यादा business से drawings वो withdraw करता रहेगा, उसका capital का जो amount है, जो उसने पूंजी invest की थी, वो naturally कम होगी। सो कैपिटल ये है। एक बात हमने जो मैंने बताई वो थी बुककीपिंग। बुककीपिंग को ध्यान से समझे, बुककीपिंग इज द रिकॉर्डिंग ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन एंड द पार्ट ऑफ प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग इन बिजनेस। बिजनेस में जो अकाउंटिंग का एक पार्ट है बुककीपिंग, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। ये मैंने आपको पहले भी बताया कि बुककीपिंग का प्रोसेस यहाँ पे खत्म होता है, उसके साथ ही अकाउंटिंग का प्रोसेस शुरू हो जाता है। और वी कैन से अब बुककीपिंग इज अ पार्ट ऑफ, जस्ट अ पार्ट ऑफ इनिशियल बिगिनिंग पार्ट ऑफ द प्राइमरी पार्ट, एज अ प्राइमरी पार्ट ऑफ अकाउंटेंसी। बुककीपिंग की जब हम बात करते हैं, तो बुककीपिंग के अंतर्गत जो मेन काम होता है, बुक्स को मेंटेन करना किसी बिजनेस की या ऑर्गेनाइजेशन की, उसको हम बुककीपिंग कहते हैं। कीप मींस उन्हें सिस्टम
सिस्टमेटिक मैनर से संभाल के रखना। जब हम बिजनेस की जो बुक्स को मेंटेन किया है, उसकी बिजनेस ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए उनको प्रॉपर ढंग से संभाल के रखना, इस प्रोसेस को हम बुक कीपिंग कहते हैं। हमें इसकी ज़रूरत क्यों है? क्योंकि हमें पता है कि जो इंसान है उसकी मेमोरी सीमित है, ज़्यादा बातें याद नहीं रख सकता, तो किसी भी टाइम बिजनेस के बारे में वो इंफॉर्मेशन प्राप्त करना चाहता है। लीगल रूप से अगर अपनी बात को कहीं पे कहना है, कानूनी रूप से कोर्ट में कल कोई चीज़ प्रूफ करनी है, ए बिजनेसमैन शुड हैव प्रॉपर प्रूफ विद हिम। जब उसके पास सबूत तभी होगा जब उसने बुक कीपिंग के प्रोसीजर के अंतर्गत सभी प्रकार की जो ट्रांजेक्शन है उनको सही ढंग से रिकॉर्ड किया होगा। और दूसरा है अकाउंटिंग। अकाउंटिंग इज द एक्सटेंशन ऑफ बुक कीपिंग, उसका आगे का बढ़ा हुआ पार्ट है। एक कदम चले हम बुक कीपिंग की, लेकिन फिर अकाउंटिंग का प्रोसेस शुरू हो गया, जिसके अंतर्गत हम क्या मैंने बोला था आपको, रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग, समराइजिंग, इंटरप्रिटेटिंग एंड कम्युनिकेटिंग। जो बिजनेस ट्रांजेक्शन के रिकॉर्डिंग हमने जिस इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड किया था एज अ पार्ट ऑफ बुक कीपिंग, द नेक्स्ट इज हमने उसको रिकॉर्ड कर लिया, उसको सही ढंग से रिकॉर्ड किया, उसकी क्लासिफिकेशन करना, उसकी समराइजेशन, उसका संक्षेप रूप, एक संक्षिप्त रूप तैयार करना, इसके अलावा उसकी इंटरप्रिटेशन, इसका रिजल्ट क्या निकला, बिजनेस कहाँ पर पहुंचा, क्या उसका रिजल्ट है। और जब वो सारी इंफॉर्मेशन तैयार हो जाए जो हम थ्रू आउट द ईयर करेंगे इन बातों को, जब हम एज ए कॉमर्स स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं, जब सारी इंफॉर्मेशन तैयार हो जाए फिर उस बात को कम्युनिकेट करना, जिस प्रकार के भी डाटा की हमें आवश्यकता है आगे उसको नेक्स्ट स्टेप पे फॉरवर्ड करना, इसको हम क्या कहते हैं, अकाउंटिंग। तो हमें दूसरा क्या ध्यान रखना कि बुक कीपिंग और अकाउंटिंग में एक स्लिम दीवार है इनके बीच में, लिटिल बिट डिवीजन। अगर हम इनके डिफरेंस की बात करते हैं, अगर बुक कीपिंग सिस्टमेटिक रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजेक्शन है, तो जो अकाउंटिंग है दैट इज द क्लासिफिकेशन, इंटरप्रिटेशन एंड कम्युनिकेटिंग द इंफॉर्मेशन। उस बात को जो रिकॉर्ड की थी उसका इंटरप्रेट करना, उसको कम्युनिकेट करना, रिकॉर्ड करना, उसके आधार पर रिजल्ट्स निकालने, ये सब कुछ हम अकाउंटिंग में करते हैं। जो एक बात और ध्यान से सुनिए मेरी बात, जो बुक कीपिंग है वो कोई भी एक थोड़ा स्टडी किया हुआ व्यक्ति क्लरिकल जरूरत पूरे करने वाले उसको बता दो कि ऐसे ट्रांजेक्शन करनी है कर सकता है, पर अकाउंटिंग फॉर अकाउंटिंग पर्पज नीड प्रोफेशनल, जो अपने काम में परफेक्ट हो, उसमें एनालिटिकल स्किल हो। कारण क्या है? बुक कीपिंग इज जस्ट अ जर्नल प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग, ऑन द अदर हैंड अकाउंटिंग नीड्स एनालिटिकल स्किल, और ये वही कर सकता है जो व्यक्ति प्रोफेशनली एक्सपर्ट है। इसके अलावा हमें एक बात ध्यान रखना चाहिए कि बुक कीपिंग जर्नली बुक कीपिंग हैव नो ब्रांचेज, जहाँ बुक कीपिंग का प्रोसेस किया जाता है वहाँ कोई अलग अलग डिपार्टमेंट नहीं है। अकाउंटिंग, इन केस ऑफ अकाउंटिंग देर आर लॉट ऑफ ब्रांचेज वी हैव सीन, कोई फाइनेंशियल डिपार्टमेंट है, कोई कैश को देख रहा है, डिफरेंट टाइप की ब्रांचेज बिजनेस में देखने को मिलती हैं। कारण क्या है? जो काम को डिफरेंट ढंग से हमने उसको एनालिसाइज करना है उसके लिए डिफरेंट टाइप के प्रोफेशनल्स चाहिए। कॉस्ट अकाउंटिंग है, जैसे कॉस्ट अकाउंटिंग में बिजनेस को क्या सिखाया जाता है, हम बड़ी जब क्लासों में हो जाएंगे, हायर क्लासेस में, वहाँ पे स्टडी करते हैं कि उसमें कॉस्ट को मैनेज कैसे किया जाए। वो बुक कीपिंग का पार्ट नहीं है, वो अकाउंटिंग का पार्ट है। सो मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ऐसे कॉस्ट अकाउंटिंग, ये सारे के सारे जो डिफरेंट ब्रांचेज हैं, ये सारे के सारे हम अकाउंटिंग के अंतर्गत करते हैं। बुक कीपिंग में ऐसी ब्रांचेज नहीं होती। इसके अलावा जो बुक कीपिंग है उसमें रिकॉर्डिंग करने के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन को हमें फॉलो करना पड़ता है। उसके अकॉर्डिंग एक बार टेक्निक सीख ली, वी शुड रिकॉर्ड, उसके आधार पर रिकॉर्ड करते जा रहे हैं, बहुत बड़ा रिकॉर्ड तैयार हो गया। दूसरी तरफ हमें अकाउंटिंग में वो रूल्स तो नहीं लेकिन टेक्निक चाहिए, स्किल चाहिए। सो दीज आर द बेसिक डिफरेंस बिटवीन बुक कीपिंग एंड अकाउंटिंग। इस ढंग से हम इन सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में एक बार साफ और स्पष्ट रूप से, कंक्लूसिव रूप से कह सकते हैं कि हमें इन कॉन्सेप्ट को साथ लेकर चलना पड़ेगा। ये मेरे जो बेसिक कॉन्सेप्ट थे उसकी फर्स्ट सीरीज थी। नेक्स्ट सीरीज में हम कुछ और बेसिक कॉन्सेप्ट आपके साथ शेयर करने जाने हैं, बहुत जल्द वो आपके सामने होगा। और आपको ये अच्छी लगी तो दूसरों के साथ शेयर कीजिए। जो बात क्लियर नहीं है आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसके रिगार्डिंग नेक्स्ट आपको क्लियरेंस दूंगा। और इसके अलावा जो नेक्स्ट बेसिक टॉपिक है उसके लिए एक नई सीरीज आपके साथ मैं जल्द ही शेयर करने जा रहा हूँ। एक बार फिर थैंक यू वेरी मच। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब दिस चैनल, एंड थैंक यू वेरी मच। So finally again,
थैंक्स, लाइक एंड शेयर दिस वीडियो, सब्सक्राइब दिस चैनल जानकारी हित, सो दैट यू कैन गेट मोर इन्फॉर्मेशन. माई सेल्फ हित अभिलाषी शर्मा, आई वर्किंग एज ए लेक्चरर. मैं अपने टीचर साथियों के बीचों एक साथी, बच्चों की पढ़ाई के लिए थोड़े लिए होर वीडियोज़ लेके आने वाला है. सो सब्सक्राइब दिस जानकारी हित चैनल सो दैट यू कैन गेट द नोटिफिकेशन. थैंक यू वेरी मच.